आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लैपटॉप के फ़ैन की ज़्यादा आवाज़ के बारे में। अगर आपका फ़ैन हमेशा गड़-गड़ आवाज़ करता रहता है, तो ये वीडियो बिल्कुल आप लोगों के लिए है। तो वीडियो आपने स्टार्ट से एंड तक देखनी है क्योंकि मैं इस वीडियो के अंदर आपको कुछ टिप्स दूँगा, आप लोगों को फॉलो करना है ताकि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले जो आपने काम करना है वो ये है कि फ़ैन के अंदर जमे हुए डस्ट को आपने साफ़ करना है, ठीक है? तो इसके लिए आपने अपने लैपटॉप को बंद कर देना है, कंप्रेस एयर से विंड्स के अंदर से हवा आपने मारनी है। अगर पॉसिबल हो तो बैक कवर ओपन करके जो है वो आप फ़ैन को साफ़ कर लें। उसके अलावा आपने क्या करना है, चेक करना है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई या नहीं। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई तो जो बैकग्राउंड्स में ऐप्स है ना उनको आपने बंद करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऐप्स और सॉफ्टवेयर अगर आप अपने मोबाइल के अंदर ओपन करते हैं तो उससे जो है वो आपका प्रोसेसर बहुत ज़्यादा तेज़ काम करता है और उससे जो है वो फ़ैन भी तेज़ चलता है और फिर आवाज़ आती है। तो आपने अननेसेसरी ऐप्स को अपने लैपटॉप के अंदर बंद करना है। अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि बैकग्राउंड में कौन सी ऐप्स चल रही हैं, तो उसका तरीका आसान सा है। आपने सर्च बॉक्स के अंदर आना है, यहाँ पर टास्क बार के अंदर, और यहाँ पर लिखना है टास्क मैनेजर, ठीक है? तो ये टास्क मैनेजर आपके पास आ जाएगा, आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप दे सकते हैं कि कौन कौन सी ऐप्स चल रही हैं आपके बैकग्राउंड में, ठीक है? अब मेरे लैपटॉप में जो है वो गूगल क्रोम और टास्क मैनेजर ओपन है। तो अननेसेसरी ऐप्स यहाँ पर आपने देख लेनी कि कौन कौन सी ओपन है, और जो आपके काम की नहीं है उनको आपने यहाँ से बंद कर देना है। बंद करने के लिए आपने राइट क्लिक करना है माउस का और एंड टास्क पर क्लिक करना है, तो वो जो ऐप है वो बंद हो जाएगी आपके लैपटॉप के बैकग्राउंड से, ठीक है? तो इस तरह आप चेक कर सकते हैं कि बैकग्राउंड में कौन सी ऐप चल रही है और उसको आपने बंद कर देना है। अच्छा, उसके बाद आपने चेक करना है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई या नहीं। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती तो आपने एक और काम करना है। यहाँ पर दोबारा सर्च बॉक्स के अंदर आना है, टास्क बार के अंदर, और यहाँ पर जो है वो आपने लिखना है कंट्रोल पैनल, ठीक है? यहाँ पर आप लिखें कंट्रोल पैनल, तो आपके पास ये कंट्रोल पैनल आ जाएगा, आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके पास कंट्रोल पैनल इस तरह ओपन ही होगा, ठीक है? यहाँ पर व्यू बाय कैटेगरी लिखा होगा, ठीक है? इस तरह मैं कर देता हूँ उस तरह। यहाँ पर आपने कैटेगरी पर क्लिक करना है और यहाँ पर लार्ज आइकन्स पर क्लिक करना है। तो फिर ये पावर ऑप्शंस आपको एक देखने को मिलेगा, आपने इस पर टाइप कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखें बैलेंस रिकमेंडेड, इसके सामने लिखे चेंज प्लान सेटिंग्स, आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने चेंज एडवांस पावर सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके पास ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपने स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है? स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा प्रोसेसर पावर मैनेजमेंट का, आपने इस पर डबल टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक है मिनिमम प्रोसेसर स्टेट और एक है मैक्सिमम प्रोसेसर स्टेट। आपने मैक्सिमम प्रोसेसर स्टेट पर टैप करना है, ठीक है? डबल टैप। और यहाँ पर जो है वो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक है ऑन बैटरी और एक है प्लग इन। तो आपने जो ऑन बैटरी है इसके सामने 100% होगा, आपने इस पर टैप करना है। 100 की जगह यहाँ पर आप 60 लिख लें, 70 लिख लें या 80 लिख लें, ठीक है? मतलब इसके दरमियान आपने यहाँ पर लिख लें, जैसे मैं 70 लिख लेता हूँ। और प्लग इन, इस पर आपने क्लिक करना है और इसको भी 100 से आपने जो है वो 70 या 60 कर देना है और ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है? ये आप डन करेंगे और नीचे आपने अप्लाई पर क्लिक करना है और ओके पर क्लिक करना है, तो ये आपकी सेटिंग हो जाएगी। अच्छा, ये सेटिंग आपने तब करनी है अगर आप अपने लैपटॉप के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी काम नहीं करते, मतलब कोई गेम नहीं खेल रहे या बहुत हैवी काम नहीं कर रहे, सिंपल वीडियोस देख रहे हैं या नॉर्मल काम करें, तो फिर ये कर लें तो आपके जो लैपटॉप है उसके जो फ़ैन है उसकी आवाज़ बंद हो जाएगी। लेकिन अगर आप कोई गेम वगैरह या बहुत हैवी काम करें तो फिर इसको ना करें, क्योंकि प्रोसेसर इससे जो है वो काम स्लो कर देते हैं, ठीक है? तो खैर आपने ये सेटिंग करनी है, अपने लैपटॉप को रीस्टार्ट करना है, तो आपकी प्रॉब्लम जो है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। अच्छा, उसके अलावा एक और टिप मैं आपको देता हूँ, वो ये है कि आपने जो है वो कूलिंग पैड यूज़ करना है, ठीक है? लैपटॉप को बेड या सोफे पर आपने नहीं रखना, एक कूलिंग पैड यूज़ करना है ताकि हवा इजीली जो है वो पास हो और फैन चिल रहे, ठीक है? तो ये चीज़ें आपने कर लेना। उसके अलावा जो है विंडो आपने देख लेनी कि विंडो आपकी अपडेट है और लेटेस्ट जो ड्राइवर्स हैं वो आपने इंस्टॉल करने हैं, तो उससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है? आप सेटिंग्स के अंदर जाएँ, यहाँ पर आपने लिखना है सर्च बार के अंदर सेटिंग्स, तो आप सेटिंग में आ जाएंगे, विंडो अपडेट चेक करें कि विंडो आपकी अपडेट है नहीं। तो उसके अलावा एक और चीज़ भी अहम है कि आपने अपने लैपटॉप के अंदर एक एंटीवायरस इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है? बहुत वायरस आने के बाद भी आपके लैपटॉप के अंदर जो है वो फिर इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपने एक एंटीवायरस इंस्टॉल करना है, अपने लैपटॉप को स्कैन करना है, उससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो जितनी भी मैंने टिप्स बताई है ना, इनको आपने फॉलो करना है तो 100% आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अगर हार्डवेयर प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है? तो खैर वीडियो चाहिए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।